टाइल में आवाज़ करने का सबसे बढ़िया तरीका है, टाइल आवाज़ कर रहा है तो आप सीमेंट ऐसे पिला सकते हैं टाइल में, क्योंकि टाइल आवाज़ नहीं करेगा, बहुत का आवाज़ नहीं करेगा इस पर। ये अपना देसी जुगाड़ है और मिस्त्री खोज के निकाले हैं। आपको कोई भी टूल खरीदने की ज़रूरत नहीं है। देख सकते हैं दोगा पिला रहे हैं, ऊपर से सीमेंट का घोल है। ये अपना देसी तरीका है, ऐसा आप लोग भी कर सकते हैं। टाइल कलर है, ये छोटा सा किचन है।